नमस्कार दोस्तों, और मीडिया अपडेट चैनल में आप सबका स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए हमारे चैनल को, ताकि नए नए वीडियो सीधे आप तक पहुंच सके। और साथ में लगे हुए बेल आइकन को दोस्तों जरूर दबा देना, ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। आयुर्वेदिक औषधि गुणों से भरपूर मुलट्ठी का इस्तेमाल कई बीमारियों को दूर करने के लिए किया जाता है। स्वाद में मीठी मुलट्ठी कैल्शियम, एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबायोटिक, प्रोटीन और वसा के गुणों से भरपूर होती है। इसका इस्तेमाल श्वसन और पाचन क्रिया के रोग की आयुर्वेदिक दवाइयाँ बनाने में किया जाता है। इसके अलावा सर्दी में होने वाली समस्याएं जैसे सर्दी, खांसी, जुकाम, कफ, गले और यूरिन इन्फेक्शन की प्रॉब्लम को भी यह जड़ से खत्म कर देती है। इसका सेवन कैंसर जैसी कई बीमारियों को भी दूर करने में मदद करता है। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं आयुर्वेदिक औषधि गुणों से भरपूर मुलट्ठी का सेवन किन बीमारियों को दूर कर सकता है। दोस्तों, अगर आप सर्दी, खांसी और कफ की समस्या से परेशान हैं तो 10 ग्राम मुलट्ठी, 10 ग्राम काली मिर्च, 5 ग्राम लौंग, 5 ग्राम हरित की और 20 ग्राम मिश्री को मिलाकर 1 चम्मच शहद के साथ चाट लें। इसका सेवन कफ, सर्दी, खांसी और जुकाम की समस्या को दूर करता है। गले की सूजन, इन्फेक्शन, खराश, मुंह में छाले और गला बैठने पर मुलट्ठी का टुकड़ा लेकर उसे चूसें। इससे आपकी सभी प्रॉब्लम दूर हो जाएंगी। पेट और आंतों में ऐंठन होने पर मुलट्ठी का चूर्ण शहद के साथ दिन में 2 से 3 बार लें। पेट दर्द, सूजन, ऐंठन, आंतों में कीड़े होने के रोग दूर हो जाएंगे। अल्सर की समस्या को दूर करने के लिए 4 ग्राम मुलट्ठी पाउडर का दूध में मिलाकर पिएं। इसके अलावा दिन में 2 से 3 बार शहद के साथ इसका सेवन भी अल्सर की बीमारी को दूर करने में मदद करता है। दोस्तों, दिल के रोग होने पर 4 ग्राम मुलट्ठी को देसी घी और शहद मिलाकर रोजाना खाने से दिल के रोग और हार्ट अटैक का खतरा कम हो जाता है। यूरिन इन्फेक्शन, जलन और बार बार यूरिन आने की समस्या को दूर करने के लिए मुलट्ठी सबसे अच्छा उपाय है। इसके लिए 2 से 4 ग्राम मुलट्ठी चूर्ण को गर्म दूध के साथ पिएं। रोजाना मुलट्ठी चूसने या इसके पाउडर का दूध के साथ लेने से कैंसर का खतरा भी कम हो जाता है। इसके अलावा इसका सेवन पाचन क्रिया को भी ठीक रखता है। तो दोस्तों, ये थे मुलट्ठी खाने के फायदे। आगे भी हम आपके लिए ऐसी महत्वपूर्ण जानकारियां लेकर आते रहेंगे। इसके लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल आइकन को दोस्तों जरूर दबा देना, ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अब अपने दोस्त को इजाजत दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।